सत की सेवा सफल बारह चश्मा साहिब पातशाही छेवी का पत्थर रखना ए स्थान पिंड तो लगभग दो किलोमीटर ते स्थित है नाल ही बगौर पिंड पैंदा है जिला फतेहगढ़ साहिब पैंदा है इथे मीरी पीरी दे मालक श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी सतारा फगण सोलह सौ अठासी गुरु साहेब कांगड़े तो चल के मलुके खाई छपार रोड़का गिदड़ी पिंड तो हुंदे होए कुडाणी पिंड आए सन फिर इस ते ती दिन रहे सन कुडानी साहिब गुरुजी दिया यादा बविंजा कलियां वाला चोला साहिब एक पैरादा जोड़ा एक सुनहरी अखरा वाली पोथी निशानी वजो सुशोभित है कुडानी तो आप तमोट चकोही रोनोन राजेवाल एक कोलाहा हुंदे होए इस स्थान ते आए सन ऐसा स्थान उस टाइम तिबे रेत परी जमीन इथे महाराज जी ने जल प्रगट करके अपनिया फौजा न छकया तो पिंड गए उ पहली पातशाही के वचना अनुसार एक कुत्ते ते एक सूर उधार किया जे कोई सच्चे मन नाल कोई सुख सुखदा है ता इस स्थान ते पूरी तूरी है। इस ते रेत उपरों गिली ही रेंदी सी। नाल थोड़ी रेत नाल पानी निकल सी। फेर सलाने पिंड वालिया ने अमृतसर तो इतिहास देखा ता पता लग गया सी कि इस स्थान ते तेवे पातशाह जी आए सन फिर पिंड वाल ने सलाह की गुरुद्वारा साहिब बनाया जाए फिर पिंड सलाने तो प्रधान जंग अपने नाल कुछ बंदे लेके बाबा जी को आए ते फिर बाबा जी लेके गए सन अते फिर गुरुद्वारा साहिब दा नी पत्थर रखवाया सी। फिर ए अस्थान दी उसारी शुरू की बहुत ही जल्दी ये स्थान दिया अस्थान मंजिला तैयार हो गई सन फिर लंगर हाल का नी पत्थर भी बाबा जी ने ही सी। उस तो बाद एक सरोवर का नी पत्थर बाबा जी ने ही रखा ओ भी बनके तैयार हो चुका है इस ते बाबा जी काफी समा ठहरे भी सन सेवा कराते रहते सन बहुत ही सुंदर स्थान बढ़िया होया है एकांत स्थान है जिस जगह जल निकलता पर पहला जल हुंदा सी चश्मा बनिया होया है पर हुन जमीन दा पानी बहुत थले चला गया है शायद इस करके हूँ पानी नहीं है बोलो जी वाहे गुरु साखी अंतरयामता दिया दो होर कथा अंतर जामी पुरख स्वामी अनबोलत ही जानो सब हाल लक्ष्मण सिंह जी पिंड सलाने तो बाबा जी का बहुत ही प्यारा सेवक है ओ अपनी बीती दस रहा सी। एक दिन मैं गुरुद्वारा चश्मा साहिब बाबा जी को दर्शन आया सी नाल एक छोटा मुंडा सी उस मुंडे ने दो बिल दे फल पे देख ले बच्चे ने बिल खानू मांग लिया लक्ष्मण सिंह कहंदा बाबा जी नु पूछ लई फिर कहंदा मैं बाबा जी कोल गया ते कोल जाके खड़ा हो गया फिर दस रहसी के मेरी हिम्मत नहीं पड़ी कि मैं बिल मांग लवा कहाना मैं सोचया न्याणे समझा के टाल मंगना ठीक नहीं समझ जाके मुंडे लग गया चलो घर चलीए कल खन्ने तो लिया के देवांगा बच्चा जिद पै गया मैं फिर बाबा जी कोल गया पर मन नहीं मनिया राह विचो ही मुड़ पिया जिम्मे भी टाल देंगे

बाबा जी ने बहुत बरकत पाइं दे नहीं दे देते ऐसा गल संगत नाल बहुत होंगे सन एक बार जद बाबा जी पिंड सौंटी अमरजीत सिंह की मोटर ते रही सन लक्ष्मण सिंह कह मैं ते मेरे घरवाली दोनों बाबा जी के दर्शन जा रहे सी रावे चक्कर वाली कहण लगी तुसी बाबाजी नो किन्ने पैसे नाल मथा टेकोगे ता लक्ष्मण सिंह कहंदा मैं काट तो काट सोच के कहा कि 50 रुपए नाल मथा टेकूंगा ता करवाली कहंदी आपा कबीलदार हां दुकानदार ता किस कर दे हुंदे हन 10 रुपए नाल मथा टेक देवी असी बाबा जी कोल पहुंच गए तेजा रुपए रख के मथा टेक दिता बाबा जी ने पंजादा नोट चक के मैनू कहा लक्ष्मण सिंह तू कबीलदार है दुकानदार है दुकानदार किस कर दे हुंदे हन दस रुपए दे दे। आल ने अपने पा रुपए लक्ष्मण सिंह कहीं दोनों सुन के दंग रह गए बाबा जी ने बिल्कुल वही लफज बोल देते। लक्ष्मण सिंह कहता मैं बाबा जी ने पूछा है तो कि पता लग गया जो गल ऐसी आपस विच की सी बाबा जी ने कहा जेहड़ी तेरे मन विच आई वही साढ़े मन च आ गई तो क्यों पूछदा है ये तो मालक दी मर्जी है उसने गुण गा याद करो बोलो जी वाहे गुरु बाबा जी दी कृपा द्वारा ने सेवा की सतगुर की सेवा सफल है जे को करे चित लाए बाबा जी पिंड सलाने चश्मा साहेब गुरुद्वारे रहे, रहे सन उन्होंने एक बहुत ही शराब पीन वाला बंदा आया उसका नाम प्रेम सिंह सी ज्यादा शराब पीता पे रहना ढेर पे रहना बेसोज होके सारा दिन रात फिरदा सी एक दिन शराब का रजिया होया बा जी कोल आ गया मथा टेकिया बाबा जी ना मेरे ते किरपा करो मेरी शराब छुट जावे। फेर बाबा जी ने कहा, जे शराब छड़नी चाहुंदा है ता मन बना के गुरुद्वारे मथा टेका प्रेम सिंह जी मेरी शराब पीती हुई है बाबा जी कहंदे बारो ही मथा टेक आ आजा आके बाबा जी कोल बैठ गया बाबा जी ने कहा जा लंगर छक लेते सेवा कर सेवा चल रही है मिस्त्री लगे हुए हैं जो कम कर सकता है सेवा करो छवें बादशाह जी दी ऐसी कृपा हुई फिर उसने शराब नहीं पीती रोज आंदा रहा सेवा करदा रहा मन लाके के सेवा कीती हौली हौली सेवा कर दे कर दे ऐसा दिन भी आया कि फिर उसने इस गुरुद्वारे दा पद भी हासिल कीता लगभग 7 साल गुरुद्वारे दा प्रदान रहा सारा टबरे थे आके सेवा कर दे रहे अपना जीवन सफल कर दे रहे हन जो भी गुरु नानक जी देदार दी सेवा मन लाके करदा है उसते गुरु नानक जी जरूर मेहर करते हन फरक सिर्फ इना ही है जे अभी मन ला के सेवा करिए मन विच वैर विरोध कपट ना करे सेवा करे मन राम नाम ना लावे बस गुरु नानक जी दा हो के रेत महाराज जरूर कृपा करेंगे फरीदा जे तू मेरा होए रहे सब जग तेरा हो बोलो जी वाहे गुरु तत्वा